हमेशा की तरह लंच बॉक्स स्पेशल में आज भी आप लोगों से मेक एंड फ्रीज क्विक एंड ईजी रेसिपी शेयर करूंगी। बनाकर फ्रीज कर दें और महीने भर के लिए टेंशन फ्री रहें, क्योंकि आज मैं बना रही हूँ बहुत ही क्रिस्पी और मज़ेदार किस्म के नूडल्स रोल। जितना नाम यूनिक है, खाने में ये रेसिपी उससे ज़्यादा टेस्टी है। तो इसके लिए ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं करना, नूडल्स को बॉयल करना है। अच्छा, नूडल्स मैंने लिए हैं 3 पैकेट में, छोटा वाला पैकेट इस्तेमाल कर रही हूँ। और साथ में जो साशी आता है ना टेस्ट मेकर, उसे एक साइड पर रखते जाएं। अच्छा, नूडल्स का फ्लेवर भी आपको बता दूं तो मैं चटपटा इस्तेमाल कर रही हूँ। नूडल्स को बस हमने बॉयल करना है, इतना बॉयल करें कि ये सॉफ्ट हो जाएं। जैसे ही नूडल्स सॉफ्ट हुए, छान कर इन्हें एक साइड पर रख दें। तो बस जी, रेसिपी में आगे आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना। बॉयल चिकन ले लें, तकरीबन ये 250 ग्राम के बराबर है। बॉयल करें और शेड कर लें। इसके साथ ही डालेंगे नूडल्स, जो कि हमने अभी बॉयल करके रखे हुए थे। ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल करूँगी, जो कि अच्छी बाइंडिंग देगा, कबाब की शेप परफेक्ट आएगी। 1 कप के बराबर लहसुन डाल रही हूँ, मोटा कुटा हुआ 1 टीस्पून। कुछ हरी मिर्चों का भी इस्तेमाल करूँगी, पुदीना और ढेर सारा हरा धनिया भी डालूँगी। अच्छा, मसालों में सबसे पहले तो इसमें शामिल कर देंगे टेस्ट मेकर, यानी कि वो साशे जो हमें नूडल्स के पैकेट के अंदर मिलता है। तो 3 पैकेट नूडल्स के थे, 3 साशे मैंने ऐड कर दिए हैं। साथ के साथ चिल्ली गार्लिक सॉस डालेंगे 2 से 3 टेबलस्पून, और इसके अलावा शामिल करेंगे नमक हस्बे जायका। पिसा हुआ गरम मसाला भी डलेगा और इसमें शामिल करेंगे लाल मिर्च का पाउडर, तकरीबन ½ टीस्पून। मोटा कुटा हुआ ज़ीरा भी डलेगा। अच्छा, बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं इसमें चीज़ का भी इस्तेमाल करूँगी, मगर आप लोग नहीं डालना चाहते तो ना डालें, स्किप कर दें, छोड़ दें, कोई इशू नहीं है। 1 कप के बराबर मैंने इसमें मिक्स चीज़ भी डाली है। चलें जी, सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करें, वेल कंबाइन करें और कबाब बनाना स्टार्ट कर दें। तो जो शेप आपको पसंद है, जो बच्चे लाइक करते हैं, उसी शेप में कबाब बना लें। और अब बारी आती है इनकी कोटिंग की। तो कोटिंग के लिए 2 से 3 अंडे ले लें, अच्छे तरीके से फेंट लें। सबसे पहले तो कोट करेंगे एग में और इसके बाद ब्रेड क्रम्स में। अच्छा, आप डबल कोटिंग करें और इन्हें फ्रीज़ कर लें 1 से 1.5 माह के लिए, तो ये कबाब बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो इसी स्टेज पर मैं इन्हें फ्रीज़ करने लगी हूँ। कुछ मैं आपको फ्राई करके भी दिखाती हूँ। फ्राई करने के लिए ऑयल को मीडियम टू लो फ्लेम पे बस गरम कर लें और कबाब डालते जाएं। उलटते पुलटते रहेंगे तो बेहतरीन सा कलर भी आ जाएगा और ये क्रिस्पी क्रंची भी बनेंगे। तो देखें, लग रहे हैं ना टेस्टी। एकदम यूनिक चिकन नूडल्स कबाब, बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, मस्ट ट्राई करना है।